हरियाणा राज्य का एक जिला जींद। मेरे देशवासियों, तुम्हें सादर प्रणाम। आप देख रहे हैं आयुर्वेद के चमत्कार। इस चमत्कार में हम लोगों को नई से नई जानकारी देते हैं, और जानकारी भी ऐसी होती है जो संसार में नहीं मिलती है। आजकल मैं समाज के अंदर देखता हूँ, दुनिया के अंदर देखता हूँ, काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जिनको हिचकी आ जाती है, और हिचकी आने के बावजूद उन्हें लंबे लंबे सांस लेने पड़ते हैं, और हिचकी आने के बावजूद वो लोग परेशान रहते हैं। डॉक्टर तरह तरह की दवाई देते हैं और हिचकी बंद नहीं होती है। ये हिचकी क्या बीमारी होती है? हिचकी जिन व्यक्तियों का पेट खराब होता है, जो व्यक्ति हमेशा कब्ज के शिकार होते हैं, जिनकी आंतों में मल जमा होता है, हिचकी से वो क्या होते हैं, परेशान होते हैं। और हिचकी के और भी कुछ कारण हैं। जो व्यक्ति समय पर खाना नहीं खाते, जो व्यक्ति अनाप शनाप खाते रहते हैं, जो व्यक्ति अच्छी तरह से व्यायाम नहीं करते हैं, या जो हिचकी उनको होती है जो घूमने के लिए नहीं जाते हैं, उन व्यक्तियों को क्या हो जाती है, हिचकी हो जाती है। और हिचकी होने के बाद वो व्यक्ति तरह तरह की दवाई लेते हैं। सबसे पहले हमें उस व्यक्ति की कब्ज खोलनी चाहिए। जब गैस अच्छी तरह से मल द्वार से निकलने लग जाती है, हिचकी बंद हो जाती है, और पेट साफ होना ज़रूरी है। जो व्यक्ति कब्ज के आदी रहते हैं, यहाँ तक भी कह दूँ, कई बार छोटी बड़ी आंत में कहीं न कहीं रुकावट हो जाती है, वहाँ पर तरह तरह के क्या हो जाते हैं, कृमि हो जाते हैं, कीड़े हो जाते हैं। हुक वारम, थ्रेड वारम, राउंड वारम इत्यादि भी मतलब क्या हो जाते हैं, हो जाते हैं। और होने के बाद वो क्या होते हैं, परेशान होते हैं। इस परेशानी को देखकर और एक व्यक्ति क्या होते हैं, दुख उठाते हैं, हिचकी लग जाती है। कई बार छोटे बच्चों को भी हिचकी लग जाती है। आपको क्यों? छोटे बच्चों को जैसे टेप वार्म है, वो बन जाते हैं, उनकी छोटी बड़ी आंत के अंदर ब्लॉकेज हो जाती है, और ब्लॉकेज होने के बाद वो लोग क्या होते हैं, परेशान होते हैं। परेशान तो होते हैं, परंतु उनको हम बताते हैं, अगर किसी डॉक्टरों के लिए है, बच्चे के पेट में अगर कोई कीड़ों की वजह से क्या हो गई है, ब्लॉकेज हो गई है, उनको भी हिचकी आती है। परंतु हिचकी को दूर करने के लिए सबसे पहले तो हम उन्हें बताते हैं पेट साफ करना चाहिए। अगर डॉक्टर की ये समझ में आ जाए इसकी आंतों के अंदर कर्मी है, तो मैंने आपको बताया था कटेरी का फल कूट कर अच्छी तरह से गुड़ में दे देना चाहिए, और गुड़ में देने के बाद जो कर्मी है सभी मर कर मल द्वार के द्वारा बाहर आ जाते हैं। कुछ वृद्ध व्यक्ति होते हैं, उनको कब्ज होती है, उनको हम बता देते हैं 25 से 30 ml क्या लेंगे, अरंडी का तेल लेंगे, और अरंडी का तेल लेकर उसको दूध में वृद्ध व्यक्ति को पिला देंगे। हमेशा हमेशा के लिए पेट साफ हो जाएगा। दस्त लगने से पेट क्या हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। इसके साथ ये भी बताना जरूरी है, तो हिचकी के लिए जरा नोट कर लें। हिचकी के रोकने के लिए मेरे अपने भारतवर्ष में है नंबर 1 आंवला, और इसकी मात्रा कितनी हो, सूखा आंवला हो, ताज़ा हो तो 10-15 ग्राम, सूखा हो तो केवल 5 ग्राम। नंबर 2, सौंठ हो कितनी, 5 ग्राम, और मग पीपल कितना हो, 5 ग्राम। उनको लेकर अच्छी तरह से कूट करके हम क्या करते हैं, 1 गिलास पानी में उसे उबालते हैं, और उबालने के बाद अच्छी तरह से हम क्या करते हैं,
उसे कवाथ बोलते हैं। कवाथ बनाना चाहिए और कवाथ बनाने के बावजूद अच्छी तरह से हम उसे उबाल लेते हैं। आधा कप ये 1 कप पानी रह जाता है तो अच्छी तरह से रोगी को पिला देते हैं। अंदर जाने के बाद तुरंत अच्छी तरह से हिचकी बंद हो जाती है। दिन में 3 बार या 4 बार भी पिला सकते हैं। हिचकी हमेशा के लिए हो जाती है, समाप्त हो जाती है। मेरे देशवासियों, दोबारा फिर सुनिए। जिस व्यक्ति को कब्ज होती है, पेट में मल होता है, अम्लपित्त बनता है, गैस बनती है, अफारा बनता है और उसके पेट में कर्म भी होते हैं, उन व्यक्तियों को, बुजुर्ग व्यक्तियों को पेट में खुश्की होती है, आंतों में खुश्की होती है, उनको इस तरह की समस्या होती है। इस समस्या से बचने के लिए संसार में मेरे अपने भारतवर्ष में 3 औषधियाँ हैं। नंबर 1 आंवला, नंबर 2 सौंठ, नंबर 3 मग पीपल, जो पंजाब में जिसे मगा कहते हैं। इसको प्रयोग करने से, इसको उबालने से ये तीनों चीज़ 5-5 ग्राम होनी चाहिए और पहले इन्हें कूट लेते हैं और कूटने के बाद हम क्या करते हैं, अच्छी तरह से 1 गिलास पानी में उबाल कर जब 1 कप रह जाता है तब कोसा कोसा लेकर हम अच्छी तरह से इसका क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं। और इसके अलावा कई बार आदमी के पास ये चीज़ ना हो, इससे भी सस्ता और बढ़िया हम आपको बता रहे हैं। हमारे यहाँ होती है बड़ी इलायची। बड़ी इलायची क्या है, वायुनाशक है। और ये जो मैंने आपको बताए हैं, आंवला, सौंठ और मग पीपल बड़ी, ये भी वायुनाशक हैं। हमारे पेट के अंदर क्या होती है, गैस होती है और गैस अच्छी तरह से निकल जाती है और हिचकी आना बंद हो जाता है। जहाँ पर ब्लॉकेज होती है वो ठीक हो जाता है। इसलिए देशवासियों को बार बार हम समझाते हैं और हिचकी हमेशा के लिए क्या हो जाती है, बंद हो जाती है। इतना ही नहीं, अगर किसी को ये चीज़ें भी ना उपलब्ध हों, उनके लिए हम बताते हैं बड़ी इलायची को कूट लें। 1 गिलास के अंदर केवल 4 इलायची हों, उनको पानी को उबालते रहें। पानी उबलने के बाद जब आधा कप रह जाए, 1 गिलास में से आधा कप रह जाए, तब हम उसको, रोगी को हल्का गरम गरम पिलाते हैं और उसी वक्त क्या होती है, हिचकी बंद हो जाती है। और हिचकी क्या करती है, हमारे लीवर, तिल्ली और हमारे दिल के ऊपर भी बुरा प्रभाव डालती है। और इस प्रभाव को ख़त्म करने के लिए पेट की वायु को निकाल देते हैं, हिचकी हमेशा के लिए बंद हो जाती है। ये चीज़ों का प्रयोग कर लिया करें। और खाने में क्या ध्यान रखें, खाने में जिस व्यक्ति को हिचकी आ जाती है वो जीवन में कभी भी गरिष्ठ भोजन जो देर से पचने वाला हो। नंबर 2, ऐसा भोजन सुपाच्य भोजन हो। अगर मान लीजिए ऐसे व्यक्तियों को हिचकी का डर रहता है, आपने खाने में सलाद, फल का ज़्यादा प्रयोग करें या फलों का जूस लें, जीवन में कभी भी हिचकी नहीं आएगी। 2 बार फिर दोबारा बताता हूँ, मेरे अपने भारतवर्ष में है आंवला, नंबर 2 है सौंठ और नंबर 3 क्या है, मग पीपल है। इनको हम कूट लेंगे और कुल टोटल में कितना लेंगे, 100 ग्राम ले लेंगे। आपने डालना कितना है, केवल 5-5 ग्राम डालना है और वो डालकर 1 गिलास पानी में और इतना उबालेंगे, वो पौना कप, आधा कप या कप रह जाए, चाय की तरह हल्का गर्म उसे पिला देंगे, हिचकी तुरंत बंद हो जाएगी। और बंद होने के बाद उसका पेट भी साफ हो जाएगा, इसकी कुछ भी बीमारी नहीं है।
पेट के अंदर गैस बनती है, आंतों के अंदर सड़न बनती है और बड़ी आंत बंद हो जाती है और वो इंडिकेटर भी देती है। मैंने देखा है जिन व्यक्तियों को हिचकी आती है उन्हें बवासीर हो जाती है और उनके पेट में जो कृमि होते हैं उसके बारे में हम बार बार लोगों को बताते हैं, बार बार उन लोगों को समझाते हैं। हिचकी से छुटकारा पाया जा सकता है, हमेशा के लिए पाया जा सकता है। मास्टर ओम प्रकाश वैद्य, ज्ञान तारा कॉलोनी, नज़दीक बड़ी नहर, ज्ञान तारा रोड, जींद, हरियाणा। फ़ोन नंबर्स 09466 254102, 09416 556366।